हाय फ्रेंड्स। एक केकड़े का खून रंगहीन होता है और ऑक्सीजन के मिलने के बाद वो नीला हो जाता है। जब आसपास से बिजली गिरती है तब तापमान 30,000 अंश डिग्री सेल्सियस तक हो सकता है। ऊन के दूध का दही नहीं जमता। गाय एक ऐसा जानवर है जो वातावरण से ऑक्सीजन लेता है और वातावरण में ऑक्सीजन ही छोड़ता है।